राजगढ़ से देखिए इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है। आपको बता दें कि राजगढ़ में मध्य प्रदेश जिले में लगातार हो रही बारिश के कारण ही एक बाढ़ की इतनी ज़्यादा समस्या आ गई है कि लोगों को जीवन में ही अपनी कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं आपको बता दें लगातार हो रही बारिश की चपेट में आने से घर और खेत भी फंस गए हैं। आपको तस्वीर में दिखाया जा रहा है, आप देख सकते हैं। जी हाँ, आपको बता दें सच है कि राजगढ़ जिले में लगातार हो रही बारिश, उन्होंने लगातार एनडीआरएफ के टीम द्वारा ही रेस्क्यू किया जा रहा है। राजगढ़ जिले में मोहनपुर डैम में बैक वाटर बनाने के कारण राजगढ़ जिले में आपको बता दें कि खिलचीपुर क्षेत्र में माधनिया गांव में ही करीबन 50 लोगों का रेस्क्यू किया जा रहा है। सभी लोगों को बताया जा रहा है कि बाढ़ के कारण ही मासिया गांव में फंस गए हैं लोग, जिनमें कई बीमारियां भी आ रही हैं। प्राइम ब्रेकिंग न्यूज चैनल के लिए खास रिपोर्ट राजगढ़ से। न्यूज देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस